मजा आ गया नारियल पानी पी के। तुम्हारे पास 500 के छुट्टे है क्या? आपने नारियल पानी पी लिया और मैंने आपको 500 रुपए के छुट्टे भी दे दिए, पर आपने 500 का नोट तो दिया ही नहीं। ये वर्दी नहीं दिखाई देती क्या? तू अब एक पुलिस वाली से पैसे मांग। फिर कहती तेरे हड्डी उठवा दूंगी, सड़क पर आ जाएगी। फिर एक लड़की आती है और पूछती है क्या हुआ? पुलिस वाली कहती है ये मुझसे पैसे मांग रही है, इसको पुलिस की ताकत का अंदाजा नहीं है। फिर फल बेचने वाली लड़की से मदद मांगती है। पुलिस वाली लड़की को थप्पड़ मारने लगती है, लेकिन लड़की उसका हाथ पकड़ लेती है। फिर जो हुआ, बेटा, इसे नजरअंदाज मत करना। 2 घंटे में खुशखबरी मिलेगी, लेकिन तुम्हें मेरा काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जाते जाते कमेंट में दुर्गा मान लिखना न भूलें। लड़की नई एसीपी निकली और उसने पुलिस वाली को सस्पेंड कर दिया।